Hello friends, welcome to my class. Another exciting chapter, windstorms, cyclones. Chapter number 8. तो सबसे पहले बात करते हैं एक अलग टॉपिक की। शायद आपको लगे मैम कैसे स्टार्ट कर रही हैं, बट मुझे लगता है कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो विंड, स्टॉर्म, साइक्लोन से को पढ़ने से पहले हमें समझ लेने चाहिए। तो मैं सबसे पहले बात करूंगी आज एयर प्रेशर की, जहां पे हम स्टार्ट करते हैं एयर प्रेशर क्या होता है और एयर प्रेशर का क्या लेना देना है विंड, स्टॉर्म, साइक्लोन्स। ये आप बाद में कनेक्ट कर सकते हो। तो एक छोटी सी एक्टिविटी आप सब कर सकते हो जिससे आपको ये पता चलेगा कि जो हमारे आसपास की एयर है वो किस तरह से प्रेशर को एक्सर्ट करती है, प्रेशर लगाती है। हम सोचते नहीं है इस बारे में, बट हम विजिबली बहुत बार ये चीजें देखते हैं। ऑलराइट, तो आपके पास अगर एक नॉर्मल बॉटल है, उसमें आपने बहुत सारी स्टीम भरी हुई है और आपने उसके लिड को बंद कर दिया। ठीक है, ये हमारी एक नॉर्मल बॉटल थी। पर इस केस में आप देख सकते हो हमने क्या किया, जब ये स्टीम हमने इसमें भरी, इसी बॉटल को हमने जाके रेफ्रिजरेटर में रख दिया। तो ये रिपीटेड मैंने दूसरी बॉटल के साथ किया। अब मेरे पास दो बॉटल्स हैं, दोनों में प्रेशर है, बट एक को मैंने बाहर रखा और एक को मैंने रेफ्रिजरेटर में रखा। अब क्वेश्चन ये आता है, मैं ऑब्जर्व करना चाहती हूँ कि दोनों बॉटल्स में कुछ टाइम के बाद क्या डिफरेंस आया होगा। कोई बता सकता है या देख सकता है या सोच सकता है? जो मेरी नॉर्मल कंडीशन की बॉटल थी वो एज इट इज रही, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। लेकिन जो बॉटल मैंने रेफ्रिजरेटर में रखी थी वो थोड़े टाइम के बाद क्रश हो गई। ऐसा क्यों हुआ, इसका क्या लॉजिक होगा? तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं नॉर्मल केस। नॉर्मल केस में जब बॉटल में स्टीम भरी गई थी, उसको बंद करा गया था, तो जो अंदर स्टीम प्रेजेंट थी उसने बहुत प्रेशर लगाया। हम बहुत बार ऐसा करते हैं, जब हम गरम गरम लंच लेके जाते हैं या कई बार हम पानी गरम बॉटल में डाल के उसको बंद कर देते हैं टाइटली कि ठंडा ना हो जाए। तो उस केस में एट टाइम्स जो अंदर स्टीम होती है वो बॉटल के कंटेनर्स पे बहुत ज्यादा प्रेशर लगाती है। लेकिन आपने ये भी पढ़ा है, अगर आप एक साइड से प्रेशर लगाते हो, फोर्स लगाते हो, तो दूसरे साइड से ऑटोमेटिकली देयर इज अ फोर्स टू बैलेंस इट, राइट? जिसको इस केस में हम एयर प्रेशर बोलते हैं। तो जब अंदर से स्टीम का प्रेशर लगा तो बाहर से एयर प्रेशर लगा, जिसने इसकी शेप को चेंज होने नहीं दिया, क्योंकि उन दोनों को बैलेंस आउट कर लिया। लेकिन जब वही सेम बॉटल मैंने रेफ्रिजरेटर में रखी तो क्या हुआ, जो अंदर की स्टीम थी वो क्या हो गई, कंडेंस हो गई इनटू वाटर ड्रॉपलेट्स। यस, और एज अ रिजल्ट अंदर से तो प्रेशर लगने के लिए कुछ बचा ही नहीं, क्योंकि जो स्टीम थी वो ठंडी होके पानी बन गई। यस, लेकिन बाहर की प्रेशर का क्या, वो तो अभी भी प्रेशर लगाए जा रहा है, लगाए जा रहा है। और एज अ रिजल्ट जब इस बाहर के प्रेशर को बैलेंस करने के लिए अंदर कुछ भी नहीं बचा, तो जो बॉटल की शेप है वो चेंज हो जाती है। तो इससे ये पता चलता है कि किस तरह से एयर प्रेशर एक्सर्ट करता है हमारे आसपास की चीजों में, हमारी बॉडी में। तो हम वन बाय वन इन सब चीजों को एक्सप्लोर करेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं एटमॉस्फेयर क्या है। आप जैसे देख सकते हैं हम यहीं कहीं रहते हैं और हमारे आसपास एरोप्लेन उड़ रहे हैं, रॉकेट्स जा रहे हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। ये जो किलोमीटर्स हैं वो आपको ये बताता है कि जो एटमॉस्फेयर है, द लेयर ऑफ एयर विच इज सराउंडिंग अस इज एटमॉस्फेयर। सो इट इज एक्सटेंडेड टू लेवल्स, डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स। इन सब लेयर्स को दिखाने का मतलब ये है कि एटमॉस्फेयर की जो लेयर है वो जैसे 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 आप दूर जाते रहोगे वो थिन होती जाएगी, थिन होती जाएगी, होगा, बट धीरे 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 हर लेवल पे वो एक लेवल लो होता रहेगा, क्योंकि हम उस स्ट्रॉन्ग लेयर से दूर जाते जाएंगे। तो उसका असर क्या होता है वो और उसके इफेक्ट्स क्या होंगे वो हम आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया, एयर एक्सर्ट प्रेशर कैसे करती है। तो क्वेश्चन ये है, ये पिक्चर आपको दिखाती है एयर का प्रेशर एक्सर्ट करना। तो आपके हिसाब से ये कंडीशन स्टॉर्मी हो सकती है। आप कभी भी ये नहीं बोलते हो कि आज एयर एक्सर्ट कर रही है प्रेशर जब बहुत तेज तूफान आता है, बट एक्चुअली में अगर मैं टेक्निकल टर्म्स में बात करूं तो वो तूफान हमने उसको नाम दिया है, स्टॉर्म हमने उसको एक नेम दिया है। बट वो क्या रहा है, एयर जो है इतना एक्सर्ट कर रही है प्रेशर कि हमारे हाथों से चीजें जो है कंट्रोल से बाहर हो जाती हैं। ओके, तो सबसे पहले ये समझते हैं कि क्या
एयर का जो प्रेशर है वो हर जगह पे सेम रहता है, एक जैसा रहता है कि अगर वो ज्यादा लगा रहा है तो वो हर जगह ही ज्यादा लगाएगा, अगर कम लगा रहा है तो हर जगह ही कम लगाएगा। या अगर मैं जमीन पे खड़े होने से आसमान तक चली जाऊं तो मेरा जो एयर का प्रेशर है वो हर लेवल पे सेम रहेगा। तो पहले पढ़ते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है। इट इज द प्रेशर एक्सर्टेड बाय द वेट ऑफ एयर प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर अबव अस एंड इट इज एक्सर्टेड इन ऑल डायरेक्शंस। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ क्या है, ऑल डायरेक्शंस, हर जगह पे लगता है। बट इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है याद करने वाला, इट डिक्रीजेस एज वी गो अबव द सी लेवल। यस, एंड यू कैन सी ये कहाँ खड़ा है, ऑन माउंटेन्स। He is on mountains and he is standing on sea level. तो जब आप सी लेवल पे होंगे तो आपका प्रेशर हाईएस्ट होगा, और जैसे जैसे आपका ऑल्टीट्यूड बढ़ता जाएगा, ये एक्चुअली में क्या हो रहा है, ऑल्टीट्यूड बढ़ रहा है। और अब इसको मैं समझाने के लिए आपको बहुत एग्जांपल्स देती हूँ। माउंटेनियर्स ऑलवेज कैरी ऑक्सीजन सिलेंडर्स। आपने सुना होगा लेह लद्दाख जाते हो, लोगों को ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाती हैं। आप लोग बोलते हो वहाँ हवा कम है, ऑक्सीजन कम है, बट उसका रीजन ये होता है कि वहाँ पे जो आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो बहुत कम हो जाता है। जो लोग एस्थमेटिक होते हैं उनको बिल्कुल मना होता है वहाँ जाना। यंग चिल्ड्रन, इन्फेंट्स, उनको बिल्कुल जाना मना होता है क्योंकि उनकी बॉडी इतनी स्ट्रांग नहीं होती जो इस कंडीशन को सर्वाइव कर सके, राइट। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ समझने के लिए, और बहुत सारे गिव रीजनिंग क्वेश्चन इस टॉपिक पे आते हैं जहाँ पे बच्चों को ये समझना जरूरी है कि आप कहाँ खड़े हो। अगर तो आप सी लेवल पे हो तो प्रेशर हाईएस्ट होगा, और जैसे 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 आप ऊपर जाओगे तो आपका प्रेशर लो होता है। एयरप्लेन्स में जब आप ट्रैवल करते हो, क्योंकि वो आपको अगेन बहुत हाई ऑल्टीट्यूड पे ले जाता है, तो वहां पे ये फैसिलिटीज होती हैं कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेंटेन किया जाए, नहीं तो वहां पे जो पैसेंजर्स हैं दे कैन डाई ऑफ। उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, नोज ब्लीडिंग हो सकती है, कान क्लॉग हो सकते हैं, वो भी हम पढ़ेंगे, बिकॉज दैट इज अगेन अ वे जहाँ पे आपके ईयर ड्रम्स में प्रेशर फील होना शुरू होता है। तभी आप एयरप्लेन्स में बैठते हो तो आपके कानों में दर्द होता है, क्योंकि प्रेशर धीरे धीरे ऊपर जाते जाते कम होता जाता है, और अगर वो मेंटेन नहीं होता तो उसका इफेक्ट आपकी बॉडी पे दिखना शुरू होता है। सो कैसे नापे? डिवाइस बैरोमीटर is used to measure atmospheric pressure. So 1 Newton per meter square is equal to 1 Pascal. ये इसलिए जरूरी है क्योंकि अगर आपको कुछ न्यूमेरिकल्स आएंगे या ये कन्वर्जन फैक्टर आएंगे तो आप उसको आंसर कर सको। And I have already told you this, that a barometer is used to measure the air pressure. So whenever this question comes, how do you measure atmospheric pressure? The answer is barometer. And this is how a barometer looks. अब एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत बार हम रोज से पास करते हैं पर हम कभी ऑब्जर्व नहीं करते छोटी छोटी चीजें, बट शायद इसके बाद आप ऑब्जर्व करना शुरू करोगे। बहुत सारे होर्डिंग्स, बैनर्स लगे होते हैं जगह जगह पे, और आप कभी देखोगे उनमें बहुत सारे होल्स होते हैं, एज यू कैन सी। तो मैं जब छोटी थी तो मुझे ऐसा लगता था कोई जानबूझ के शरारत करके इनको फाड़ के चला गया है, फिर क्या ये सच है? नहीं, जो इनको लगाते हैं ना ये वही करके जाते हैं, बट वो ऐसा क्यों करते हैं उसका एक रीजन है। जैसा कि मैंने अभी बताया, मूविंग एयर इज कॉल्ड विंड एंड इट एक्सर्ट्स प्रेशर ऑन द ऑब्जेक्ट्स ऑन विच इट स्ट्राइक्स। तो जब ये हवा में आप टांगोगे, जब हवा चलेगी तो विंड पे प्रेशर लगाएगी, और जैसा मैंने बोला अगर प्रेशर इतना ज्यादा होगा और दूसरी साइड से उस प्रेशर को कुछ भी बैलेंस करने के लिए नहीं होगा तो बैनर्स फट जाएंगे। तो इंटेलिजेंट थॉट ये था, हम होल्स क्रिएट करते हैं ताकि जब एयर स्ट्राइक करे वो इन होल्स में से पास कर जाए, जिसकी वजह से प्रेशर दोनों तरफ मेंटेन रहेगा और ये जो बैनर है वो गिरेगा नहीं या फटेगा नहीं। ओके, आया समझ? यस। तो नेक्स्ट टाइम जब बैनर दिखेगा, कोई आपसे पूछे तो आपको जवाब जरूर पता होना चाहिए कि ये क्यों किया गया है। अब मैं आपको पढ़ाऊंगी कुछ रियल लाइफ एप्लीकेशंस जहां पे आप ये लॉजिक यूज करते हो, राइट। जैसा कि मैंने पढ़ाया, बॉटल के अंदर क्या हुआ था, मेंटेन करा था आपने बॉटल का स्ट्रक्चर। अगर आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एयर प्रेशर दोनों एजेस पे बैलेंस्ड है, राइट, देन ये कॉन्सेप्ट हम सिरिंज में यूज करते हैं। डॉक्टर सिरिंज यूज करते हैं कि नहीं करते हैं? करते हैं। तो आपने कभी सिरिंज लगाते हुए भी देखा होगा, पहले पिस्टन को पीछे खींचा जाता है, वो किस लिए? ताकि आप उसमें लो प्रेशर क्रिएट करो। जब वो लो प्रेशर क्रिएट होता है तो वो बहुत सारी दवाई को उसमें खींच लेता है, एंड विद द पुल आप उसको इजीली रिलीज कर देते हो।
So it is because the difference in the atmospheric pressure. Then another example is the vacuum cleaners. किसी ने vacuum cleaners कभी यूज किए होंगे घर में, कभी ना कभी नहीं भी किए होंगे तो आपने देखे होंगे. क्या इफेक्ट होता है एक वैक्यूम क्लीनर का? आप उसको जैसे ही ऑन करते हो वो इतना फोर्स क्रिएट करता है कि कुछ भी चीज जो है वो प्रेशर की वजह से खींची चली जाती है अंदर. तो लॉजिक है लो प्रेशर को क्रिएट करना, जो एक वैक्यूम क्लीनर के साथ किया जाता है. व्हेन यू टर्न इट ऑन, उसके अंदर फैंस होते हैं जो उस लो प्रेशर को क्रिएट करते हैं, जिसकी वजह से आप उसके पास कुछ भी लेकर आते हो तो वो फटाफट खिंचता हुआ चला जाता है. ऑलराइट, इसके साथ साथ मैं आपको एक और एग्जांपल देती हूँ, रबर सकर्स. व्हाट आर रबर सकर्स? आप जब भी गाड़ी में ट्रैवल करते हो तो आपने कभी भी शेड्स यूज करे हैं जो आप विंडो पे लगाते हो बैठते टाइम? तो उसमें एक प्लास्टिक का छोटा सा सकर टाइप चीज होती है जो आप ऐसे फिक्स करते हो और बिना किसी फेविकॉल के, बिना किसी एडेसिव के वो उस पर चिपक जाता है. यस, देयर आर सो मेनी हैंगिंग्स आल्सो एट हाउस जो आप यूज करते हो. तो वो कैसा होता है? इट इज लाइक अ विंडशिल्ड और उसके बीच में ये छोटा सा रबर सकर होता है जो आप ऐसे लगाते हो और वो चिपक जाता है बिना, और जब हमें उसे रिमूव करना होता है हम उसे थोड़ा सा जोर लगा के खींचते हैं, वो बाहर आ जाता है. So the logic here is again atmospheric pressure. Why? Because जब आप उस रबर सर्कल को उस पर स्टिक करने की कोशिश करते हो तो अंदर बहुत सारा लो प्रेशर क्रिएट कर देते हो, उस लो प्रेशर की वजह से वो उस पर स्टिक हो जाता है. सो हम डेली लाइफ में बहुत जगहों पे इस लॉजिक को यूज करते हैं. लो प्रेशर, हाई प्रेशर, ये होता है ऑल्टीट्यूड चेंज, जो मैं आपको बता चुकी हूँ कि किस तरह से जब हम हायर ऑल्टीट्यूड पे जाते हैं, माउंटेनियस रीजन पे जाते हैं, तो हमें ऑक्सीजन सिलेंडर्स की जरूरत होती है, या अगर नहीं भी होती तो देयर आर पीपल हु स्टार्ट फेसिंग ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स. उनको ब्रीथ करने में प्रॉब्लम होती है, तो उसका रीजन होता है क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर वहां पे कम हो जाता है. ओके, सो जितने ज्यादा मॉलिक्यूल्स होंगे गैस के, जैसे इस बॉटल में है, उतना ही प्रेशर जनरेट होगा. जितने ज्यादा, अगर मैं इसको और बढ़ा देती हूँ तो एज अ रिजल्ट और क्या होगा? और मॉलिक्यूल्स वाइब्रेट होना शुरू होंगे और प्रेशर को एक्सर्ट होना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका एयर प्रेशर और ज्यादा एक्सर्ट होगा. तो ये सारे एग्जाम्पल से क्लियर होता है कि हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कैसे कैसे यूज करते हैं डेली लाइफ में. अब अनदर इंपॉर्टेंट टॉपिक इज विंड फ्लो. तो मैंने ये कपड़े आपको सूखते हुए इसलिए दिखाए हैं क्योंकि ये समझना बहुत जरूरी है यहाँ पे कि जब भी हवा चलती है तो प्रेशर कहाँ से कहाँ जा रहा है, ये इंपॉर्टेंट है. और बहुत ही सिंपल सोल्यूशन है इसका, क्योंकि जो चीज ज्यादा है उसी में से कम में जाएगा. कम से तो ज्यादा में कभी ट्रैवल करना नहीं है, तो यहाँ पे भी यही लॉजिक है. रीजन ऑफ हाई प्रेशर, सो द विंड विल ऑलवेज फ्लो फ्रॉम अ रीजन ऑफ हाई प्रेशर टू अ रीजन ऑफ लो प्रेशर, जिसकी वजह से ही आपका लेवल डिफरेंस क्रिएट होता है और हवा चलनी शुरू होती है. क्योंकि अगर दोनों जगहों पे लेवल मेंटेन बराबर रहेगा तो कुछ मूव करने के लिए है ही नहीं. यस, अगर एक कम और एक ज्यादा है तो ऐसे चलना शुरू होगा और ऐसे बैलेंस मेंटेन रहेगा. यही लॉजिक होता है हवा के चलने का, हाई प्रेशर टू लो प्रेशर. इसीलिए जिस दिन बहुत सनी होता है, टेम्परेचर ज्यादा होता है, यू प्रेफर कि उस दिन कपड़े बहुत जल्दी सूख जाते हैं. क्यों होता है ऐसा? क्योंकि टेम्परेचर हाई है. वो जो एरिया है जहां पे बहुत ज्यादा टेम्परेचर है वहां क्या होगा? गर्मी. यस, और उस गर्मी से क्या होगा? आपका जो एरिया है वहां पे बहुत सारी सनलाइट डायरेक्टली आती है और टेम्परेचर इंक्रीज होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे अवेलेबल जितनी भी हवा है वो जल्दी गर्म हो जाएगी. और जब वो जल्दी गर्म होगी तो वो क्या करेगी? एज यू हैव स्टडीड, हॉट एयर स्टार्ट्स राइजिंग अप, वो ऊपर उठना शुरू कर देगी. अब इस केस में क्या होगा? लो प्रेशर क्रिएट हो गया. यस, और जितना हम ऊपर जाएंगे पोलर रीजन से, वहां की जो ठंडी हवा है वो फटाफट नीचे आना शुरू हो जाएगी लो प्रेशर की वजह से, और ये प्रोसेस चलता रहेगा. गर्म ऊपर गई, ठंडी नीचे आई, फिर वो गर्म होगी, वो ऊपर जाएगी, फिर ऊपर से ठंडी नीचे आएगी, एंड ये तब तक होता रहेगा जब तक आपका सारी हवा जो है इस तरह से कन्वर्ट नहीं हो जाती. एंड यही रीजन है विंड्स के मूव करने का, क्योंकि वो प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हो जाता है. इसीलिए ये समझना जरूरी है कि जो भी जगह जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट आती है, स्पेशली अगर मैं ग्लोब की बात करती हूँ, तो वो इक्वेटोरियल रीजन है, वहां पे टेम्परेचर हमेशा ज्यादा रहता है, इसीलिए वहां पे लो प्रेशर रीजन हमेशा रहता है. एंड इफ आई कंपेयर दैट टू नॉर्दर्न पोल्स और साउदर्न पोल्स, ये सब ठंडी जगहें हैं क्योंकि यहाँ पे सन की जो
लाइट है वो कभी भी डायरेक्टली नहीं जाती, उसको ज्यादा चलना पड़ता है, इसीलिए वहां पे ठंड ज्यादा होती है। तो जब गर्म हवा ऊपर जाती है उसकी जगह लेने, तो वो ठंडी हवा नीचे आती है उसको रिप्लेस करने, एंड इसी तरह से हवा हर जगह चलनी शुरू होती है। इसी बेसिस पे आपने हमेशा देखा है टेम्परेचर डिफरेंस। ये जो लाइंस हैं ये यही आपको बता रही हैं कि किस तरह से लो प्रेशर की जो एयर है वो हाई प्रेशर को रिप्लेस करती है सन के इफेक्ट के साथ साथ, और पूरी लैंड पे, पूरे ग्लोब पे एयर प्रेशर्स अलग अलग रीजन्स में क्रिएट होते रहते हैं। ये आपने ज्योग्राफी में बहुत ज्यादा पढ़ा होगा। नाउ लेट मी कम बैक टू अ कॉन्सेप्ट कॉल्ड एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन, जो उसी के बेसिस पे है। अब जब हम एक्सपेंशन की बात करते हैं, एक्सपेंशन का मतलब क्या होता है? एक्सपैंड करना, बढ़ जाना। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब क्या होता है? छोटा हो जाना, सिकुड़ जाना। तो ये यहाँ पे अगेन एक एक्सपेरिमेंट है छोटा सा, जो आप करोगे तो आप देखोगे इस सेटअप में आपको दिख रहा है कि फ्लेम बर्न हो रहा है, और हमने थर्मोमीटर सिर्फ इसलिए लगाया ये देखने के लिए कि क्या टेम्परेचर का इफेक्ट कहीं पे भी पड़ रहा है। और इस नोजल पे एक बलून रखा गया है, तो हमने क्या देखा कि जब हम फ्लेम को ऑन करते हैं टेम्परेचर राइज होता है, थोड़ी देर बाद आप देखोगे ये बैलून जो है वो इन्फ्लेट होना शुरू हो जाता है, जिसको हम एक्सपेंशन बोलते हैं। और दूसरी साइड पे आप देखोगे द बर्नर इज ऑफ, बर्नर जल नहीं रहा। इस केस में क्या हुआ? टेम्परेचर भी राइज नहीं हुआ, और एज अ रिजल्ट ये जो फूला हुआ बलून था वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया। क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ होगा, ये जो वाटर था उसके जो वेपर्स हैं वो ऐसे राइज होना शुरू हुए होंगे। एज आई टोल्ड यू अभी कि जो एयर है, जो हॉट एयर होती है, इट स्टार्ट्स राइजिंग, तो उस राइजिंग की वजह से बलून एक्सपैंड होना शुरू हो गया। और यहाँ पे क्या हुआ? कॉन्ट्रैक्शन। क्यों? क्योंकि देयर वाज नो फ्लेम, तो कोई सवाल ही नहीं उठता कि ये वाटर स्टीम में कन्वर्ट हो। उल्टा हो गया, जितनी स्टीम थी वो सारी कंडेंस होके वापस वाटर में चली जाएगी, विच इज कॉल्ड कॉन्ट्रैक्शन। ओके, नाउ लेट्स सी हॉट एयर बलून। गए हो नहीं गए हो, बट सबको हॉट एयर बलून के बारे में पता है। जो बलून एक्सपेरिमेंट मैंने अभी दिखाया, सेम लॉजिक यहाँ पे लगता है। इसको जलाने के लिए यू कैन सी अ लॉट ऑफ एनर्जी इज रिक्वायर्ड, बहुत एनर्जी चाहिए होती है, क्योंकि इसमें लॉजिक यही है। और जब ये बिल्डअप होते हैं तो आप समझ सकते हो कि कितना वेट इनको कैरी करना है, ये उसके बेसिस पे डिजाइन किए जाते हैं। बट द फंडामेंटल रिमेन्स द सेम, कि किस तरह से एयर जो है वो हीट करने पे एक्सपैंड होगी, और किस तरह से इतने सारे लोग इस बलून के साथ साथ ऊपर ट्रैवल करते हैं। और वापस लाने का लॉजिक भी यही होता है कि हमें पता है हमें इतना डिस्टेंस कवर करना है, हम फ्लेम बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से बलून में कंट्रैक्शन होनी शुरू होती है और वो वापस अपनी जगह पर आ जाता है। सो उसको एक एडवेंचर की तरह भी इस साइंस को यूज किया जाता है बहुत पार्ट्स ऑफ इंडिया में, एंड ऑल्सो आउटसाइड। नाउ लेट्स टॉक अबाउट सी ब्रीज, लैंड ब्रीज। कॉन्सेप्ट सब में यही लगेगा, द डिफरेंस इन द एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जो मैंने आपको शुरू में बहुत अच्छे से समझाया और अभी मैं दोबारा रिपीट कर रही हूं। यू कैन सी व्हाट इज हैपनिंग हियर। देयर इज लैंड, उसके साथ देयर इज वाटर और सी। अब ये दोनों साथ साथ बेसिकली बीचेस में होते हैं, कोस्टल एरियाज में होते हैं। तो क्या होगा? एज यूजुअल हर रोज की तरह सन विल कम आउट, अपनी रोशनी हर तरफ फैलाने, लेकिन लॉजिक तो अपने अपने लगेंगे। हम सबको मालूम है कि लैंड बहुत जल्दी गर्म होता है एज कंपेयर टू वाटर, पानी को थोड़ा टाइम लगता है। तो इस केस में क्या होगा? जो लैंड है जब वो सनलाइट रिसीव करेगा वो जल्दी गर्म होगा, और वहां की जो हवा है वो भी जल्दी जल्दी गर्म होनी शुरू हो जाएगी, एंड इट विल स्टार्ट राइजिंग। यस, एंड ऑन द अदर हैंड एज आई सेड, पानी को टाइम लगता है गर्म होने में। तो क्या होगा? यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, तो जो यहाँ की कोल्ड एयर है वो इन रिटर्न वहां जाना शुरू हो जाएगी टू रिप्लेस द लो प्रेशर, एंड अगेन एज अ रिजल्ट द साइकिल स्टार्ट्स रिपीटिंग। वहां से जल्दी जल्दी गर्म होके यहाँ आएगी और यहाँ की ठंडी हवा वहां मूव करेगी, जिसकी वजह से अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड द वाटर, एंड एज अ रिजल्ट विंड स्टार्ट्स ब्लोइंग फ्रॉम सी टूवर्ड्स द लैंड ड्यूरिंग डे टाइम ड्यू टू अनइवन हीटिंग। और यहाँ पे डे टाइम मेंशन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये रात में नहीं होने वाला। रात में क्या होगा वो मैं आपको अब बताती हूँ। रात में नो सनलाइट,
तो जो दिन में गर्म लैंड बहुत जल्दी होता है, सबको पता है रेत ठंडी भी बहुत जल्दी हो जाती है। यस, एंड ऑन द अदर हैंड पानी को कूल डाउन होने में भी टाइम लगता है। वो दिन में गर्म तो हो गया, लेकिन कूल डाउन होने में भी उसको उतना ही टाइम लगता है। लेकिन लैंड रेत बहुत जल्दी ठंडी होती है। तो अब क्या होगा, दोनों में ज्यादा गर्म कौन सा है? वाटर। तो जो वाटर के ऊपर की हवा होगी वो गर्म होगी, तो वो क्या करेगी, इट विल स्टार्ट राइजिंग एंड इट विल स्टार्ट मूविंग ओवर देयर, और वहां की जो ठंडी हवा है एज अ रिजल्ट विल स्टार्ट रिप्लेसिंग दिस एयर। अगेन अनइवन हीटिंग ऑफ अर्थ होना शुरू हो गया, और इस अनइवन हीटिंग की वजह से winds blow from land towards the sea due to uneven cooling. ओके, हीटिंग दिन के टाइम थी, रात के टाइम अनइवन कूलिंग हो रही है, जिसकी वजह से हवा जो है वो लैंड से सी के टुवर्ड्स जाती है एंड लैंड ब्रीज इज फॉर्म्ड. सो दिस इज व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन लैंड ब्रीज एंड सी ब्रीज. और जब आप एक बड़े प्रोस्पेक्टिव में इसको देखोगे, यही हमारे पूरे मैप में हो रहा है, क्योंकि हर जगह पे देयर इज अनइवन हीटिंग. इट्स कॉल्ड अनइवन हीटिंग. सब जगह पे कहीं पानी है, कहीं लैंड है, हर जगह अपने लेवल से गर्म होती है और ठंडी होती है. एंड ड्यू टू दैट डिफरेंस हर जगह पे अलग अलग प्रेशर्स क्रिएट होते हैं. लो भी होते हैं और हाई भी हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन वो कौन सा एरिया है. एंड विंड स्टार्ट्स ब्लोइंग, प्रेशर बेल्ट स्टार्ट्स फॉर्मिंग, जो आप अपनी ज्योग्राफी में बहुत ज्यादा पढ़ते हो. So the monsoon winds coming from southwest direction in summers carry a lot of water vapor over Indian Ocean and bring heavy rains. तो ये होना बहुत जरूरी है, क्योंकि उसी की वजह से रेन्स आती हैं. ये आपको यहाँ से समझ आ रहा है, right? And in India, the Himalayas and the Deccan Plateau play a very important role in bringing rains. Yes, आप समझ सकते हो क्यों? क्योंकि हिमालयाज जो हैं वो they are standing like walls. तो जब ये वहां से निकलना शुरू होते हैं क्रॉस करके, तो हिमालय उनको वहीं पे रोक देते हैं, और क्या होता है, वो जितनी बारिश का पानी लेके जा रहे हैं वो वहीं बरसना शुरू हो जाते हैं, बिकॉज उनका रास्ता बंद कर दिया जाता है. तो हमारे लिए तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया कि हिमालय और डेक्कन प्लेटू जो है वो वहां पे सिचुएटेड है. ऑलराइट, सो ये साइंस की थ्योरी आप सोशल साइंस में भी लगा सकते हो, और आपको आंसर्स मिलेंगे कि किस तरह से प्रेशर बेल्ट्स क्रिएट होती हैं, रीजंस आते हैं. दिस स्लाइड जस्ट गिव्स यू अ ब्रीफिंग अबाउट जो भी मैंने अभी आपको बताया कि किस तरह से अलग अलग पार्ट्स में आप देख सकते हो अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर होती है और प्रेशर बेल्ट्स क्रिएट होती हैं. सिमिलरली अर्थ और पोल्स की अगर हम बात करें तो किस तरह से प्रेशर बेल्ट्स क्रिएट होती हैं. आपको ये बहुत सारा साइंस में नहीं करना, बट जस्ट टू ब्रीफ अप योर नॉलेज मैं ये स्लाइड्स ऐड कर रही हूँ ताकि आपको समझ आ सके लोकल विंड्स कैसे फॉर्म होती हैं, क्योंकि जब लोकल विंड्स होंगी तभी सी और लैंड ब्रीज होंगे नॉर्मली. और अगर हम यहाँ पे सीजनल विंड्स की बात करें जिससे सीजन्स फॉर्म होते हैं, तो वो इस तरह से पूरे मैप में फैलता है. ऑलराइट किड्स, आई थिंक दिस इज वेरी क्लियर टू यू नाउ. नाउ सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो हमारे चैप्टर का नेम ही था, थंडरस्टॉर्म, वन ऑफ द पार्ट्स. तो थंडरस्टॉर्म का मतलब क्या है? थंडर. सब समझते हैं व्हाट इज थंडर. थंडर मतलब जब आपको बिजली कड़कने की आवाज सुनाई देती है, राइट? तो मन में बहुत सारी चीजें आती हैं अगर आपने नहीं भी देखा, क्योंकि इसके साथ साथ तीन चीजें आती हैं. वन इज अ स्टॉर्म, वन इज लाइटनिंग एंड द थर्ड थिंग इज कॉल्ड थंडर. तभी हमारा थंडर स्टॉर्म बनता है. सो सबसे पहले स्टॉर्म क्या होता है? अ पीरियड ऑफ वायलेंट वेदर विद स्ट्रॉन्ग विंड्स. लाइटनिंग क्या है? अ जायंट स्पार्क ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इन द एटमॉस्फेयर बिटवीन क्लाउड्स और द ग्राउंड. एंड लास्ट में थंडर, ये वो आवाज है जो आपको सुनाई देती है लिटिल आफ्टर लाइटनिंग फ्लैश. अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये जो लाइट है वो आपको हमेशा पहले दिखाई देती है, जो आवाज होती है वो बाद में सुनाई देती है. कभी भी ध्यान से देखना, जब भी ऐसा मौसम होता है आपको पहले हमेशा लाइट दिखेगी आसमान में और फिर आवाज सुनाई देती है कुछ सेकेंड्स के बाद. उसका रीजन ये है बिकॉज द स्पीड ऑफ लाइट इज मोर देन द स्पीड ऑफ साउंड. चाहे सेकेंड्स का फर्क हो चाहे मिनट्स का फर्क हो, इट इज बिकॉज स्पीड ऑफ लाइट इज मोर देन द स्पीड ऑफ साउंड. इसीलिए आपको पहले दिखाई देता है और फिर आपको सुनाई देता है. तो जब भी कभी थंडरस्टॉर्म आएगा तो वो हमेशा तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होगा, स्टॉर्म, लाइटनिंग एंड थंडर. ओके, इट इज अ फन फैक्ट फॉर ऑल ऑफ यू, यू शुड नो दिस. There are about 1.6 crore thunderstorms worldwide in a year,
and at any given time about 200 thunderstorms are happening. हम इमेजिन भी नहीं करते क्योंकि हम एक छोटे से पार्ट में रहते हैं एंड ऑल ओवर क्या हो रहा है वो इमेजिन करना इज वेरी डिफिकल्ट, बट आई होप दिस इज रियली गोइंग टू हेल्प यू. अब हम बात करेंगे रोल ऑफ चार्जेस इन इलेक्ट्रिसिटी. हम एकदम से दूसरे जोन में शिफ्ट हो गए हैं ना, अभी हम थंडरस्टॉर्म्स की बात कर रहे थे. अब जब मैं आपको समझाऊंगी और रिलेट करूंगी तब आपको पता चलेगा कि मैम ने हमें ये क्यों पढ़ाया रोल ऑफ चार्जेस, क्योंकि दिस इज अ काइंड ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज जो आप पहले पढ़ चुके हो. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्जेस क्या होते हैं? जो भी एनर्जी आप डिराइव करते हो चार्जेस की वजह से, और चार्जेस दो तरह के होते हैं, नेगेटिवली एंड पॉजिटिवली. हमने ये भी पढ़ा है all materials are made of small atoms that have positive and negatively charged particles, right? तो कोई भी चीज हम उठाएंगे उसमें पॉजिटिव चार्ज भी होगा, नेगेटिव चार्ज भी होगा. एंड व्हाट इज दिस गर्ल डूइंग? ये क्या कर रही है? शी इज रबिंग द बलून. और ये वाली हरकतें आप लोग भी बहुत करते हो, कभी स्केल के साथ करते हो, कभी पेन के साथ करते हो ना, उसको सर पे रगड़ते हो और फिर पेपर के पीसेस पे उसको लगा के कोशिश करते हो तो वो सारे पार्टिकल्स चिपक जाते हैं. ये कोई जादू नहीं है, ये साइंस है. क्योंकि जब आप ये कर रहे थे, रबिंग कर रहे थे, आप चार्जेस जनरेट कर रहे थे. जैसा आप देख सकते हो तो बेलून पे भी चार्ज आ रहा था और जिसके पास आप उसको लेके आओगे उसमें भी चार्ज आ जाएगा, राइट? और वो अपना असर दिखाएंगे डिपेंडिंग अपॉन किसमें कौन सा चार्ज है, क्योंकि आपने अट्रैक्शन और रिपल्शन के बारे में भी पढ़ा है. तो जब सेम चार्जेस आएंगे तो क्या हो जाएगा? रिपल्शन. और जब ऑपोजिट चार्जेस अरेंज हो जाएंगे तो अट्रैक्शन. तो अगर पेपर पीसेस स्टिक करते हैं पेन रब करने से या रूलर रब करने से, इसका मतलब उनमें ऑपोजिट चार्जेस आ गए हैं. और अगर रिपेल करते हैं तो इसका मतलब उनमें सेम चार्जेस आए हैं. सो लेट्स सी हाउ दिस फंडा इज अप्लाइड इन फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड्स, राइट? सबसे पहला यहाँ पे वही लॉजिक आएगा जो हमने शुरू में पढ़ा था एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में, क्योंकि यहाँ पे भी सेम, जब सनलाइट की प्रेजेंस में बहुत सारा जो वाटर है वो इवेपोरेट होना शुरू होता है तो यहाँ लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है और वार्म एयर जो है वो ऊपर राइज करना शुरू कर देती है. और इस लो प्रेशर को फुलफिल करने के लिए जो ठंडी हवा है वो यहाँ पे आना शुरू कर देती है. और फिर उसके बाद जब वार्म एयर ठंडी हो जाती है, कंडेंसेशन होता है जो आप जानते हैं, जिसकी वजह से क्लाउड्स फॉर्म होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि ये सारा पानी जो है इन बादलों में चला जाता है. अब उसके बाद क्या होता है? जब बादल बनते हैं तो सब बादलों का साइज सेम नहीं होता, कुछ छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं, और वो उनका कोई स्पेसिफिक पॉइंट नहीं है कि सारे बादलों ने जाके एक ही जगह पे इकट्ठे होना है. कोई यहाँ है, कोई यहाँ है, कोई यहाँ है. तो जब वो मूव करते हैं तो इस प्रोसेस में क्या होता है? धक्का मुक्की होती है हमारी भाषा में, राइट? तो ये सारे बादल आपस में एक दूसरे के साथ टकरा रहे हैं. आप देख सकते हो कुछ छोटे हैं, कुछ बड़े हैं, और सबके अंदर चार्जेस हैं. तो जब ये रगड़ते हैं तो क्या होता है? इस रबिंग की वजह से आप देख सकते हो चार्जेस डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, जैसा आपने उस गर्ल को देखा था जो अभी हेड पे रब कर रही थी. तो यहाँ पे भी गर्ल तो नहीं है, बट जो क्लाउड्स हैं वो आपस में रब हो रहे हैं, जिसकी वजह से ऑपोजिट चार्जेस डेवलप होना शुरू हो गए, जो आपको पिक्चर में दिख रहा है. और इसकी वजह से क्या होता है? lightning प्रोड्यूस होती है as a result of sudden discharge of negative charges through the air in the cloud. So wherever you have negative charges, lightning will start coming out from that, and this is why lightning happens in the sky. तो अब आपके पास बहुत, हम मजाक में बोलते हैं भगवान फोटो खींच रहे हैं, लेकिन उस फोटो खींचने का रीजन क्या है? चार्जेस का आना, और इसीलिए आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज पढ़ाया गया था. आई थिंक दिस मेक्स इट वेरी क्लियर कि लाइटनिंग क्यों होती है. तो थंडर फाइनली क्या है? इट इज द लाउड एक्सप्लोसिव साउंड दैट फॉलोज लाइटनिंग. जैसा मैंने बताया, पहले लाइट आएगी फिर आपको आवाज आएगी, क्योंकि स्पीड ऑफ लाइट इज 3 lakhs किलोमीटर पर सेकेंड एंड स्पीड ऑफ साउंड इज 0.34 किलोमीटर्स पर सेकेंड. तो दोनों में डिफरेंस आपको पता चल रहा है, कौन ज्यादा है और कौन कम है. ओके, तो नेक्स्ट टाइम आई थिंक कोई पूछे तो आपको खुद पता होना चाहिए कि इसका रीजन क्या है, क्यों हमें पहले लाइट दिखती है और आवाज बाद में आती है. अब सब कुछ पढ़ लिया हमने कि थंडरस्टॉर्म्स क्या है. तो आपको लगता है क्या हर सिचुएशन में ये सेफ ही होंगे कि कुछ भी नहीं हो सकता या कुछ हो सकता है? तो कुछ सेफ्टी मेजर्स हैं जो हमें सबको पता होने चाहिए थंडरस्टॉर्म्स में क्या है, क्योंकि अब आपको एक चीज और पता चली है कि एक्चुअली में इट्स नॉट सम मैजिक.
चार्जेस हैं जो बादलों में इकट्ठा हुए हुए हैं। तो अगर कोई भी ऐसी चीज जो आपकी छत पे है, जो चार्ज इसको कंडक्ट कर सकती है, जो कंडक्टर है, कितना डेंजरस होगा आपके लिए। और इसीलिए पुराने जमाने में घर बहुत बड़े नहीं होते थे, सबकी छतों पे एक ही बड़ा डिश एंटीना होता था। लेकिन आजकल सबके पास एक पर्सनल डिश एंटीना इनसाइड है, इनबिल्ट है। क्यों नहीं है छत पे? क्योंकि आपके जो फ्लोर्स हैं वो इतने ऊंचे हो गए हैं कि अगर कभी भी लाइटनिंग आएगी, वो सारे चार्जेस उस डिश एंटीना, उस कंडक्टर से आपके घर में भी करंट आना शुरू हो सकता है। You know, this is one of the precautions. So the first thing is that you must not touch metal objects. You must not take shelter near a window or open metal shades. Again, we are mentioning here metal shades because they are good conductors. Then I'm talking about not lying on the ground. Why? Because बिजली सीधा आप पे भी जा सकती है। यू आर ऑल्सो अ गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो वो आप पे गिरे और आप चार्जेस लो तो आपको भी करंट लग सकता है। एंड अगेन यू मस्ट नॉट टेक शेल्टर अंडर आइसोलेटेड ट्रीज। रीजन सब जगहों पे मेंशन करने का यही है, बिकॉज दैट इज गोइंग टू गिव यू डायरेक्ट एक्सपोजर टू चार्जेस एंड यू नेवर नो कब आपकी बॉडी उस चार्ज को एक्सेप्ट कर ले एंड यू कैन डाई। देन स्विमिंग पूल ऑल्सो। व्हाई नो टू स्विमिंग पूल? वाटर इज अ गुड कंडक्टर। यस, तो बिजली अगर पानी में चली गई, पानी का करंट बहुत बुरा होता है, यू कांट सर्वाइव बिकॉज आपकी बॉडी में भी इतना वाटर है, तो कंडक्शन डायरेक्ट हो जाएगा, वहां करंट जो फैलेगा विद इन सेकेंड्स यू विल बी ओवर। ओके, सो स्विमिंग पूल्स इवैक्यूएट करा दिए जाते हैं, बंद कर दिए जाते हैं ड्यूरिंग थंडरस्टॉर्म्स। यस, इफ आउटसाइड यू शुड ऑलवेज सिट अंडर अ कार। व्हाई? बिकॉज यहाँ पे आपको एक प्रोटेक्शन मिला है। और यहाँ पे सबसे बड़ा रीजन क्या है? आप मुझसे पूछ सकते हो मैम कार तो मेटल की होगी कहीं ना कहीं, लेकिन जो टायर्स हैं वो रबर के हैं, और रबर क्या है? इंसुलेटर। तो रबर जो है वो कभी भी चार्ज को आप तक पहुंचने नहीं देगा, बिकॉज वो इंसुलेट करेगा। ओके, नाउ अनदर इंपॉर्टेंट थिंग, सी जब हमने थंडरस्टॉर्म की बात करी, आपको लगेगा कि ये कोई नया कॉन्सेप्ट है हरिकेन, ये कोई नया कॉन्सेप्ट है साइक्लोन। सो आई टेल यू, cyclone is a huge revolving storm which is formed over seawater, and tropically cyclones are typically between 100 to 200 kilometers in diameter. I'm talking about the diameter. और सबसे important जो question आता है वो ये है, cyclones are called hurricanes in North America. चीज सेम है, बस नाम अलग है। तो जब नॉर्थ अमेरिका की बात करेंगे वहां पे उसको हरिकेन्स बोलते हैं, और जब हम साउथ ईस्ट एशिया की बात करते हैं तो हम उसको टाइफून्स बोलते हैं। ऑलराइट, चीज बिल्कुल सेम है। और जैसा मैंने बताया, दीज आर कॉल्ड साइक्लोन्स और हरिकेन्स और टाइफून्स, ये सब एक है। इट्स जस्ट कहीं पे उसको कुछ बोलते हैं, कहीं पे इसको कुछ और बोलते हैं। सो कैसे फॉर्म होता है साइक्लोन? अभी आपने देखा वो एक इंटेंस बादल, स्टॉर्म का एक झोंका है। तो सेम लॉजिक एटमॉस्फेरिक प्रेशर का हम यहां लगाएंगे। आप देख सकते हो क्या हो रहा है यहाँ पे। अगेन जब वाटर ऊपर राइज करना शुरू करेगा ड्यू टू इवेपोरेशन, लो प्रेशर क्रिएट हो रहा है, और लो प्रेशर क्रिएट होने से साइड पे जो प्रेशर मेंटेन था, ठंडा था, वो फटाफट उस जगह को लेने के लिए पहुंच जाते हैं। और क्या होता रहता है? ये बिल्ड होता रहता है, होता रहता है, ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाके अगेन इट विल फॉर्म क्लाउड्स, क्योंकि कंडेंसेशन होगा, ये वाटर वेपर ऊपर जाके वाटर ड्रॉपलेट्स में चेंज हो जाएगा और बादल बनेंगे। और इस टाइम पे बहुत सारी एनर्जी जो है वो रिलीज होती है, जिसकी वजह से आसपास की सारी हवा जो है वो गर्म हो जाती है। आप इमेजिन कर सकते हो जब ये प्रोसेस होता रहता है, होता रहता है, ये बिल्ट होता रहता है, होता रहता है, तो इस पॉइंट को जहां से ये ओरिजिनेट होता है यहां तक, दिस पॉइंट इज कॉल्ड द आई ऑफ द साइक्लोन, राइट? और बिकॉज ऑफ द स्पीड ये इसी तरह से इट स्टार्ट्स एंटरिंग द नियर बाय एरियाज। पर क्या होता है जब ये नियर बाय एरियाज में मूव करना शुरू करता है, तो इसको जो मॉइस्चर यहाँ से मिल रहा था, जिसकी वजह से ये मेंटेन था, वो खत्म हो जाता है, क्योंकि लैंड में मॉइस्चर कम हो जाएगा। उसकी मेंटेनेंस के लिए उसको यहाँ से प्रेशर चाहिए था, मॉइस्चर चाहिए था, जो अब उसको लैंड पे जाके नहीं मिलता। तो कुछ किलोमीटर्स में तबाही मचाने के बाद ये अपने आप शांत हो जाता है। सो दिस इज अ साइक्लोन, बट यस विद इन दोज सेकेंड्स बहुत नुकसान होता है। इसका लाइव एग्जाम्पल था एम्फन, कोलकाता। एम्फन इज द नेम ऑफ द साइक्लोन विच केम इन कोलकाता, एंड यू वोंट बिलीव कितना डिजास्टर किया था वहां पे।
Cyclones are also accompanied by heavy winds which blow away trees, cars, electric poles. The eye lifts water from water bodies causing high tides and heavy rain. This is again important point, क्योंकि इससे सी वाटर में भी हलचल मच जाती है. Yes, क्योंकि इतनी फोर्स से आता है वो, इतनी फोर्स से आता है वाटर बॉडीज. और आपने अपने सामने देखा होगा कभी, अगर आप कभी नियर किसी कोस्टल एरिया में गए हो, कि जब पानी का बहाव आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है वो कितना डेडली होता है, राइट. सो द हेवी रेन्स कॉज फ्लड्स देयरबाय पोल्यूटिंग फ्रेश वाटर. ये एक और डिस्ट्रक्टिव अप्रोच है साइक्लोन्स की. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द स्टेप्स विच शुड बी टेकन बाय गवर्नमेंट. यहाँ पे दो अलग डिफरेंशिएशन है कि सरकार को क्या करना चाहिए और हमें क्या करना चाहिए. सबके अपने अलग अलग रोल्स हैं. अगर हम गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट को साइक्लोन शेल्टर्स बनाने चाहिए, ताकि जब ऐसी सिचुएशन आए 48 आवर्स पहले आपके जो वेदर एनालिस्ट होते हैं वो आपको बता देते हैं कि अगर ऐसा कुछ प्रेडिक्शन है कि साइक्लोन आ सकता है, तो विद इन दोज टाइम्स ये जो वहाँ के लोग हैं वो इन शेल्टर्स में शिफ्ट कर दिए जाएं. और शिफ्ट करने के लिए उनको व्हीकल्स भी चाहिए, जो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है उस टाइम पे रेडी रखना. देन अगेन इशू एंड कम्युनिकेशन वार्निंग्स, जो आपको रेडियो चैनल से मिल सकती है. अगर इन केस आपको नहीं आया तो मे बी आपका अलर्ट है. अब जैसे किसी को न्यूज़पेपर से आपको न्यूज़ मिलती है, किसी को रेडियो से पता चल जाता है. आजकल तो हमारे पास फोन्स हैं, बट कई बार ऐसे स्टॉर्म्स और उन सब की वजह से आपके नेटवर्क्स जा सकते हैं. तो पॉइंट ये है कि गवर्नमेंट को अपनी तरफ से कहीं पे भी कोशिश बंद नहीं करनी चाहिए, चाहे वो रेडियो हो चाहे वो न्यूज़पेपर्स हो, ताकि लोग जो हैं वो पैनिक ना करें, लोग अपडेटेड रहें कि आगे क्या क्या किया जा रहा है, या कोई कहीं फंसा हुआ है तो उसको किस तरह से निकाला जाए, राइट. अब आती है बारी लोगों की खुद की क्या ड्यूटीज बनती हैं. जैसा मैंने पहला बोला, डोंट इग्नोर वार्निंग इश्यूज. जैसा अब होता है कोविड टाइम्स में, लोगों को मास्क लगाने के लिए जितनी बार मर्जी बोलो वो जाएंगे, पार्टीज करने जाएंगे, गेट टुगेदर्स मना करेंगे, बट पीपल विल डू. सो यू शुड नॉट मेक दैट मिस्टेक. इफ इट इज द वार्निंग इज इशूड बाय द गवर्नमेंट, यू शुड ओबे द लॉज, क्योंकि वो आपकी भलाई के लिए है. तो आपको ये जितनी भी वार्निंग्स हैं उनको इग्नोर नहीं करना. आपको अपने लिए सारी असेंशियल चीजें जो हैं उनको बचा के रखना है, क्योंकि इट्स नॉट पॉसिबल. अगर आपको वेकेट करने के लिए बोला है तो आप फटाफट सारा सामान थोड़ी अपने साथ लेके जाओगे. तो उस दौरान आपको पता है, अगर आप एक ऐसे रीजन में रहते हो जहां पे कभी भी साइक्लोन्स आ सकते हैं, यू शुड ऑलवेज कीप फ्यू थिंग्स रेडी विद यू, ताकि अगर आपको इंस्टेंटली भागना पड़े तो आपकी जरूरत का सामान आपके पास है, स्पेशली व्हेन यू आर पेशेंट्स. ओके. एंड देन कीप रेडी द इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर्स. बहुत जरूरी है, क्योंकि सबसे पहली चीज हमारे पास फोन होती है. बाय गॉड्स ग्रेस अगर वहां पे कनेक्शंस रहे, सब कुछ ठीक रहा, तो सबसे पहले आप फोन से लोगों को कनेक्ट कर सकते हो. और कनेक्शन से ज्यादा है, आप न्यूज के साथ अपडेटेड रह सकते हो. जैसे यहाँ पे हमारे को कोई प्रॉब्लम होती है, हमारे पास इमरजेंसी एम्बुलेंस नंबर्स होते हैं, पुलिस नंबर्स होते हैं, फायर ब्रिगेड्स नंबर्स होते हैं. तो वहां की गवर्नमेंट ने भी कुछ इमरजेंसी नंबर्स जो रिलीज किए होते हैं वो लोगों को पता होने चाहिए, ताकि वो उसको यूज कर सके. Then coming precautions which are taken after the cyclone. क्योंकि अभी तक तो मैं पहले की precautions की बात कर रही थी, अब हमें पता चला कि साइक्लोन आ गया है, हो गया है, अब क्या करना चाहिए लोगों को. तो कुछ मेजर्स उस टाइम के लिए भी हैं. सबसे पहले तो आपको वेट इलेक्ट्रिकल स्विचेस को, या कोई कहीं पे भी तारे या इलेक्ट्रिक पोल्स गिरे हुए हैं तो उनको टच नहीं करना, बिकॉज अगेन इट कैन बी अ सोर्स ऑफ कंडक्शन, तो आपको करंट लग सकता है. अवॉइड ड्रिंकिंग कंटामिनेटेड वाटर, क्योंकि उस टाइम पे एवरीथिंग इज ड्राउन्ड इन वाटर, तो वाटर से पोल्यूशन बहुत जल्दी फैलेगा. और आपको जितनी मर्जी इमरजेंसी हो, यू शुड अवॉइड नॉट टू हैव दैट वाटर. देन ट्रैवलिंग ऑन फ्लडेड रोड्स, बिकॉज अगेन जब पानी कंटामिनेटेड होगा, इट इज अ सोर्स ऑफ जर्म्स टू योर बॉडी ऑल्सो. सो प्लीज अवॉइड ट्रैवलिंग ऑन फ्लडेड रोड्स ड्यूरिंग these times. And then you have do not stay or enter damaged or flooded buildings. जब आपको पता है कि उस बिल्डिंग में ऑलरेडी खतरा है, कभी गलती से भूल के भी उसी में स्टे करने की कोशिश मत करना. You will be in a big trouble. ठीक है. तो हमेशा आपको एक सेफ शेल्टर ढूंढने की जरूरत होती है, या इमरजेंसी कॉन्टैक्ट्स पे कॉन्टैक्ट करने की जरूरत है, ताकि वो आपको एक सेफ जगह पे पहुंचा सके. सो कभी कभी हम पैनिक हो जाते हैं ऐसी सिचुएशंस में, और हम ये नॉर्मल चीजें भूल जाते हैं, बट ये नॉलेज आपको इसीलिए इम्पार्ट की जाती है ताकि आप लोगों में ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस फैलाओ और इन सब चीजों के लिए उनको पहले से रेडी रखो.
ऑलराइट, सो आई एम डन फॉर द डे। आई थिंक आपको बहुत मजा आया और आपको ये सारी इंफॉर्मेशन समझ आई और आप मुझे प्रॉमिस करोगे कि आप ये सारी इंफॉर्मेशन विल अपने बेस्ट के लिए यूज करोगे। थैंक यू, बाय बाय।